Hello friends, good afternoon. Welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IS. So guys, today we are moving on to last video in our series of issues and analysis for mains, right? And today's topic that we shall be taking up now is basic structure doctrine. Okay, let me tell you the context in which this video is being planned by us. You might have heard about this basic structure doctrine remained in news for almost throughout this particular year, right from the issue of reservations and the demand for reservations, and some states trying to give reservation to several communities, right, thereby violating the ceiling which Supreme Court has imposed in Mandal Commission case, that a reservation cannot, quantum of reservation cannot exceed beyond 50%. In that context, basic structure doctrine remained in use. Then, the debate that we discussed in first issue, that secularism and socialism debate that is already going on in this country, okay, a bill was introduced in the parliament, private members bill. In that connection, again, we discussed, in that video also, that the basic structure doctrine remained in use, right? And thirdly, yet more importantly, which prompted us to prepare this video, that was the demise of Keshav Nanda Bharti. Okay, Keshav Nanda Bharti ki 6 September 2020 ko death hui, at almost 79 years of age, right? It was this person, okay, who was who was the chief of Hindu monastery, located in Kerala, who petitioned the Supreme Court, against Kerala government, and that's why this case is popularly known as Keshav Nanda Bharti versus State of Kerala. 1973 mein ye judgment aayi, aur 24th April is the very landmark day, ek watershed development legal history mein, ya constitutional jurisprudence mein hamare desh mein create hui, because Keshav Nanda Bharti, he moved the Supreme Court, right, against the Kerala government, for its move to acquire the property, of which a mutt property of which Keshav Nanda ji was the chair, was the head, right? And then it led the Supreme Court to propound this very important basic structure doctrine, which is today, in nutshell hum ye keh sakte ho ki aaj ki date mein basic structure doctrine ek embargo impose karti hai पार्लियामेंट के ऊपर कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल के अमेंडमेंट, इवन दो यू आर मेकिंग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अंडर आर्टिकल 368 बाय कंप्लाइंग ऑल द प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट, स्पेशल मेजॉरिटी इन बोथ द हाउसेस, राइट, कपल बाय कपल विद द रेटिफिकेशन ऑफ द रिक्वायर्ड नंबर ऑफ स्टेट्स, बट उसके बावजूद भी आप बेसिक स्ट्रक्चर जो है, जो बेसिक फाउंडेशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो है, राइट, उसको अमेंड नहीं कर सकते, राइट, इन अ मैनर दैट इट अमाउंट्स टू एब्रोगेशन ऑफ दैट बेसिक स्ट्रक्चर और एनहाइलेशन ऑफ दैट बेसिक स्ट्रक्चर इन वन सेंस. ठीक है, तो इसी कॉन्टेक्स्ट में हम ये वीडियो डिस्कस कर रहे हैं, एंड दैट्स व्हाई, राइट, आपको कॉन्टेक्स्ट मैं इसलिए बता दूं, कॉन्टेक्स्ट मैंने आपको डिटेल में पहले भी बताया कि इट बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्टर रिमेंड इन न्यूज, राइट, इन इंडिया थ्रू आउट 2020 इन कनेक्शन विद रिजर्वेशन इशू, इन कनेक्शन विद व्हाट वी कॉल एज सोशलिज्म एंड सेक्युलरिज्म डिबेट, जिसको हमने डिस्कस किया था फर्स्ट वीडियो में, राइट, एंड थर्डली, ठीक है, इट सर्टेनली रिमेन कॉट द लाइमलाइट, ठीक है, ऑफ लीगल फ्रटर्निटी इन इंडिया, बिकॉज डिमाइज ऑफ केशव नंदा भारती इन सेप्टेम्बर 2020, 6 सेप्टेम्बर को इनकी डेथ हुई, हुज पिटिशन इन द सुप्रीम कोर्ट लेड इट टू प्रपाउंड द हिस्टोरिक बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, राइट. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इस इशू को डिबेट कर रहे हैं, और इस इशू में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे. सबसे पहले अंडरस्टैंड करेंगे व्हाट डू यू मीन बाय बेसिक स्ट्रक्चर, राइट. इसका मतलब ऑलवेज रिमेंबर दैट, एक चीज़ आपने नोट करनी है कि बेसिक स्ट्रक्चर ऐसा कोई कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी चीज़ नहीं लिखी है, ये हमारे सुप्रीम कोर्ट की इंजीनियस इन्वेंशन है. ठीक है, ये सुप्रीम कोर्ट ने इसको इन्वेंट किया है, और दिस टाइम वी हैड दिस क्वेश्चन इन प्री ऑल्सो, राइट, सुप्रीम कोर्ट, और इट इज आर्ग्यूड दैट कि सुप्रीम कोर्ट ने इसका आइडिया जर्मनी से लिया था, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन का. जर्मन के एक स्कॉलर ने और जर्मन की कोर्ट ने इसको अप्लाई किया, और तभी हमारी सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ से इंस्पायर होके बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को अप्लाई किया. ऑल्दो द जजमेंट वॉज ऑन ए थिन मेजॉरिटी, 7:6 जजमेंट थी ये 73 की, बट स्टिल आज की डेट में बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन सर्टनली हैज
redefined the what we call as new constitutional jurisprudence in our country. ठीक है, right? इतनी important है कि इस doctrine की वजह से, right? The Supreme Court has preserved certain constitutional values, constitutional values जो कि हमारे constitution की identity है या हमारे constitution की foundation है, उसी के बारे में हम discuss करेंगे, right? तो ये context है जी इसका. और probable mains question आप यहाँ से देख सकते हो. पहला question है, हमने यहाँ इसको frame किया है. The doctrine of basic structure of the constitution as invented by the Supreme Court has promoted the cause of constitutionalism and rule of law in the country. Discuss. Right? तो आप यहाँ से क्वेश्चन आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर जिसको सुप्रीम कोर्ट ने इन्वेंट किया, राइट, उसने कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म या और रूल ऑफ लॉ का कॉज को प्रमोट किया है. वो कैसे हम उसको जस्टिफाई करेंगे, राइट, वो हम आगे वीडियो में देखेंगे. बट यहाँ से हमें ये पता लगेगा कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब होता है ए लिमिटेड गवर्नमेंट, प्रैक्टिस ऑफ लिमिटेड गवर्नमेंट और ए गवर्नमेंट एक्सरसाइजिंग लिमिटेड पावर्स, राइट. सो डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर हैज इंश्योर्ड दिस दैट पार्लियामेंट claiming itself as an institution of democracy or as a representative body of the people cannot arrogate to itself absolute powers so as to destroy the basic structure of the constitution, so as to rewrite the constitution. That is the utility of this doctrine so far as promotion of constitutionalism and rule of law is concerned. ठीक है, rule of law, constitution, rule of law, they go hand in hand. रूल ऑफ लॉ का मतलब है कि रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन होगा, लॉ होगा हमारे देश में, राइट, रादर देन दैट ऑफ द पार्लियामेंट. बाय क्लेमिंग ट्रांजिएंट मेजॉरिटी इन बोथ द हाउसेस ऑफ द पार्लियामेंट यू कैन नॉट अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन सो एज टू डिस्ट्रॉय इट्स बेसिक स्ट्रक्चर. ठीक है, तो यहां से आप आंसर कर सकते हो. दूसरा क्वेश्चन आप देख सकते हो, व्हाट कॉन्स्टिट्यूट द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, किसको बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाता है. ठीक है, इसको भी हम आंसर करेंगे कि the elements of basic structure they have not been exhaustively laid down by the court. Theek hai, even in Keshavananda Bharati, which is seminal case, right, and it is subject to evolution further, ki basic structure kya kahega, to court ne pehle hi keh diya tha ki basic structure ko hum beforehand exhaustively lay down nahi kar sakte, right. In fact, these values which constitute the basic structure, they are very much discernible from the reading of the constitution or from the very nature of Indian constitution. तो इसको exhaustively laid down करने की जरूरत नहीं है, case to case basis देखा जाएगा. और इसलिए कुछ values केशवनंदा भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने enunciate की कि ये basic structure है, और उसके बाद subsequently ये history चलती गई. then केशवनंदा भारती के बाद then इंदिरा गांधी केस 75, then मिनर्वा मिल्स केस, then many other cases and until the recent past. ठीक है, right, in SR बोमई केस, in मंडल कमीशन केस, ये बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को हमारी सुप्रीम कोर्ट इवॉल्व करती गई. ठीक है, और एलिमेंट्स इसमें ऐड करती गई, जैसे एसआर बोमई में रूल ऑफ लॉ को उन्होंने कहा रूल ऑफ लॉ एज वेल एज फेडरलिज्म कॉन्स्टिट्यूट द बेसिक स्ट्रक्चर, राइट. देन मंडल कमीशन केस में उन्होंने कहा कि रूल ऑफ लॉ इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तो टूडे, राइट, सुप्रीम कोर्ट हैज एक टाइप की इनंसिएटेड, right, almost all the dominant values of our constitutional scheme within the ambit of basic structure. Is that clear? So argue your case in favor and against this doctrine. So ye bhi hum jab padhenge isko to hame pata lagega ki kya arguments is doctrine ke favor mein hai, kitni zaruri hai, aur kya arguments kuch aapko because mains mein aapka answer balance hona chahiye. Jab aapko discuss ka aayega to aapke paas kuch negative points bhi hone chahiye. Theek hai, to aapko wo bhi pata hona chahiye ki basic structure doctrine का डेमोक्रेसी पे क्या असर हुआ. डेमोक्रेसी एक तरफ से हम कहते हैं डेमोक्रेसी प्रमोट हुई, पर दूसरी तरफ से हम यही कहेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन इज ए पॉलिसी मेकिंग इंटरवेंशन ऑफ आर सुप्रीम कोर्ट. टुडे इट इज आर जुडिशरी व्हिच इज द सोल अथॉरिटी टू डिसाइड व्हिच अमेंडमेंट हैज टू बी मेड एंड व्हिच अमेंडमेंट इज नॉट टू बी मेड, बिकॉज गवर्नमेंट जो पार्लियामेंट का जो लेजिटिमेट फंक्शन है कॉन्स्टिट्यूशन की अमेंड करना इन ऑर्डर टू इंप्लीमेंट द पॉलिसीज जो कि एग्जीक्यूटिव पॉलिसी है, वो अब जुडिशरी के हाथ में आ गया. तो इन दैट सेंस इट इज क्रिटिक्स आर्ग्यू दैट डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर इन वन सेंस इज अनडेमोक्रेटिक आल्सो, राइट. बट एनीवे, सबसे पहले हम केशवनंदा भारती केस को रेट्रोस्पेक्ट में देखते हैं. मैंने आपको ब्रीफ बता दिया था कि केशवनंदा भारती जो कि पटिशनर थे इस केस में, राइट, 1970 में वो एक पटिशन लॉन्च करते हैं सुप्रीम कोर्ट में, जिसके थ्रू उन्हें 29th और 24th अमेंडमेंट को चैलेंज किया. ठीक है, दो अमेंडमेंट्स चैलेंज हुई थी सुप्रीम कोर्ट में, जो कि
इन नटशेल वो अमेंडमेंट्स प्रॉपर्टी रिलेटेड लॉज की अमेंडमेंट्स थी जो पार्लियामेंट ने पास की थी और उनको 9th शेड्यूल में इम्यून कर दिया था, ठीक है, कर दिया था गवर्नमेंट ने, ठीक है। केरला के जितने भी लैंड रिफॉर्म्स के लॉज थे, 1963 का लॉ जो कि 1969 में अमेंड हुआ, जिसके अंदर केशवनंदा भारती की मठ की प्रॉपर्टी अक्वायर की केरला गवर्नमेंट ने, उसके अगेंस्ट, ठीक है, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन की थी, ठीक है। इनफैक्ट ही अप्रोच द सुप्रीम कोर्ट और ही पिटीशन द सुप्रीम कोर्ट फॉर द वायलेशन ऑफ हिज फंडामेंटल राइट्स, पर्टिकुलरली राइट टू प्रॉपर्टी, राइट, प्रॉपर्टी दैट इज आर्टिकल 31, राइट, देन फंडामेंटल राइट टू रिलीजन आर्टिकल 25 एंड फ्रीडम ऑफ रिलीजियस डिनोमिनेशन, जो हमें आर्टिकल रिलीजियस डिनोमिनेशन, बिकॉज ही वॉज अ चीफ ऑफ मठ, ठीक है, दैट इज ए रिलीजियस डिनोमिनेशन, ठीक है, हिंदू रिलीजियस डिनोमिनेशन लोकेटेड इन, ठीक है, केरला, दैट इज कासरगोड डिस्ट्रिक्ट, आज की डेट में भी है, राइट। तो उन तीन फंडामेंटल राइट्स के बेसिस पे ही अप्रोच द सुप्रीम कोर्ट एंड इट मस्ट बी नोटेड दैट इट वॉज द फेमस लॉयर एंड ज्यूरिस्ट ऑफ इंडिया, नानी पालके वाला, हु रिप्रेजेंटेड केशवनंदा भारती इन द सुप्रीम कोर्ट, राइट। एंड दिस केस जो है केशवनंदा, ये इट इज इटसेल्फ ए वाटरशेड, ठीक है, इन द लीगल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, क्योंकि 69 डेज तक कंटिन्यूसली आर्ग्यूमेंट चले थे सुप्रीम कोर्ट में एंड जजमेंट वॉज डिलीवर्ड इन समवेयर अराउंड 2000 पेजेस एंड इंटरेस्टिंगली फॉर द फर्स्ट टाइम, राइट, लार्जेस्ट बेंच वॉज कॉन्स्टिट्यूटेड इन विच इंटायर कोर्ट सेट, ठीक है, एंड लिसन टू ए वाइड अरे ऑफ आर्ग्यूमेंट्स इन कनेक्शन विद, यहां जिसको लीड किया था जस्टिस सीकरी ने। तो आप ये कह सकते हो केशवनंदा भारती द हेड ऑफ एडमिट मठ हिंदू मिनिस्ट्री लोकेटेड इन कासरगोड डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला वॉज द पिटिशनर इन द लैंडमार्क केशवनंदा भारती केस ऑफ 1973 डिसाइडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑन 24th April 1973, ठीक है। दिस डेट इज इंडीड ए वाटरशेड डेवलपमेंट इन द लीगल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है। दो चीज के लिए 24th April इज क्वाइट नोटवर्दी सो फार एज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम इज कंसर्न। 24th अप्रैल को ही पंचायती राज डे, पंचायती राज सिस्टम इंप्लीमेंट हुआ था, इसलिए पंचायती राज डे मनाया जाता है। एंड सेकेंडली 24th अप्रैल को ही केशवनंदा भारती केस की जजमेंट आई थी। इन 1970 ही फाइल्ड पिटिशन द सुप्रीम कोर्ट थ्रू फेमस लॉयर कम ज्यूरिस्ट नानी पालके वाला अगेंस्ट द केरला गवर्नमेंट चैलेंजिंग इट्स अटेम्प्ट टू अक्वायर द मठ्स प्रॉपर्टी ऑफ विच ही वॉज द हेड अंडर द केरला लैंड रिफॉर्म्स एक्ट ऑफ 1963 एज अमेंडेड इन 1969, ठीक है। He argued through his attorney Nani Palkebala that this action on the part of the Kerala government violated his three fundamental rights, his fundamental right to property, because until 1978, 44th Amendment ने हमने right to property को fundamental rights की right की category से निकाल दिया, but until 1978, right to property under Article 31 was very much a fundamental right, cherished fundamental right in fact, right? इट वॉज प्लेस्ड एट टू प्लेसेस, आर्टिकल 19 में एक फ्रीडम है सिटीजन के पास टू अक्वायर एंड डिस्पोज ऑफ हिज प्रॉपर्टी एंड आर्टिकल 31 में दूसरा एक्सटेंशन है इस फंडामेंटल राइट का, ठीक है। तो आर्टिकल 31 में उस पर फंडामेंटल राइट स्पेस में चले गया, फंडामेंटल राइट टू रिलीजन आर्टिकल 25, राइट, एंड फ्रीडम ऑफ रिलीजियस डिनोमिनेशन, बिकॉज ये जो हिंदू मठ है जिसके केशवनंदा भारती जी चीफ थे, राइट, वो एक रिलीजियस डिनोमिनेशन है आर्टिकल 26 में, जो कि एक राइट गारंटी करता है टू एवरी रिलीजियस डिनोमिनेशन टू एस्टैब्लिश इंस्टीट्यूशन फॉर रिलीजियस एंड चैरिटेबल पर्पसेस, राइट, समझे, और उनको एडमिनिस्टर करना और उनकी प्रॉपर्टी जो भी उनके साथ प्रॉपर्टी रिलेटेड है या उनके साथ अटैच्ड है उसके ऊपर पूरा राइट है रिलीजियस डिनोमिनेशन का। इस बेसिस पे, ठीक है, ही अप्रोच द सुप्रीम कोर्ट। तो तीन आपने याद रखना है कि फंडामेंटल राइट्स के बेसिस पे वायलेशन, तीन फंडामेंटल राइट के बेसिस पे ही अप्रोच द सुप्रीम कोर्ट थ्रू नानी पालके वाला। ओके, अब सबसे डोमिनेंट क्वेश्चन राइज होता है कि व्हाट डू मीन बाय बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिक स्ट्रक्चर किसको कहते हैं, ठीक है। तो मैं आपको ब्रीफली इतना बता दूं कि कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी देश का, इट इज नॉट मेयरली अ पोलिटिकल डॉक्यूमेंट, मीनिंग दैट कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट मेयरली provides the framework of the government and its institutions, right, by demarcating their powers and functions, right, including the relationship. Constitution, every constitution is also a social document. Iski ek social philosophy hoti hai, underlying philosophy hoti hai har constitution ki, right. Wo philosophy ke bina constitution is absolutely a nullity. Isliye maine likha hai zero hai,
ठीक है, उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं है, राइट? जस्ट लाइक इन आर कॉन्स्टिट्यूशन, राइट? आर कॉन्स्टिट्यूशन हैज एन अंडरलाइंग फिलॉसफी ऑफ सेकुलरिज्म, ऑफ यू नो ए वेलफेयर स्टेट जिसको हम सोशलिज्म कहते हैं, राइट? इंडिविजुअल फ्रीडम, इंडिविजुअल डिग्निटी, राइट? रूल ऑफ लॉ, राइट? जुडिशियल यू नो इंडिपेंडेंस, राइट? फेडरलिज्म, दीज आर सर्टन वैल्यूज विच आर वेरी मच डिसर्नेबल फ्रॉम द कॉन्स्टिट्यूशन. ये फिलासफी आपको पूछा जाए कि कॉन्स्टिट्यूशन की फिलासफी हमेशा प्रियम्बल में लिखी जाती है. दिस सिग्निफाइज द इम्पॉर्टेंस ऑफ प्रियम्बल इन ए कॉन्स्टिट्यूशन, बिकॉज ए विजन डॉक्यूमेंट यू नो जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन लिखा है उसकी विजन को रिफ्लेक्ट करता है प्रियम्बल. ठीक है, तो हर कॉन्स्टिट्यूशन की फिलासफी होती है, राइट? उसके बिना कॉन्स्टिट्यूशन यू नो अपनी आइडेंटिटी यू नो लूज कर देता है अगर फिलासफी उसकी नहीं क्लियर हो, राइट? इसी फिलासफी जो कि एक कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ फाउंडेशन वैल्यूज को प्रमोट करती है, ठीक, वो फिलॉसफी है फाउंडेशन वैल्यूज, या आप ये कह सकते हो कि उसकी यू नो उसके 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 फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है, राइट? इन्हीं फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाता है, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर, या यू कैन से दैट राइट बेसिक प्रिंसिपल्स या बेसिक फीचर्स, राइट? तो अपने आप हर कॉन्स्टिट्यूशन के ही होता है. तो एवरी कॉन्स्टिट्यूशन हैज एन अंडरलाइंग फिलॉसफी दैट रिप्रेजेंट्स इट्स फाउंडेशन वैल्यूज. इन अदर वर्ड्स, there are some fundamental values on which a constitutional edifice is constructed, just structured, constitutional edifice jiske upar khadi hai, without which a constitution is a nullity, theek hai, has no meaning and purpose. It is to these fundamental values that we refer to as the basic principles or basic structure of the constitution, right? Hamare constitution mein sari cheeze discernible hain agar hum preamble ko dete hain. That's why entire preamble is ए बेसिक स्ट्रक्चर, ऑल्दो इट डज नॉट कन्फर एनी पावर, ठीक है, ना ही पावर को रिस्ट्रिक्ट करता है, बट जो वैल्यूज हमारा कॉन्स्टिट्यूशन प्रमोट करता है जिनको हम बेसिक स्ट्रक्चर कहते हैं वो सारी वैल्यूज हमें प्रियम्बल में दिखती हैं, ठीक है. देर इज नो मैंशन, एक और चीज बता दूं कि देर इज नो मैंशन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर एनीवेयर इन द कॉन्स्टिट्यूशन. इनफैक्ट इट इज द इन्वेंशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट, इसलिए मैंने इट इज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ जुडिशियल क्रिएटिविटी ऑफ द हाइएस्ट ऑर्डर. ये हमारी जुडिशरी की क्रिएटिविटी है जिसके थ्रू बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन को इनन्सिएट किया गया, राइट? इसके साथ साथ हमें यह पता होना चाहिए, तो मैं आपको ब्रीफली बता दूं कि बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन इवॉल्व कैसे हुई. इसका एवोल्यूशन बड़ा इंपॉर्टेंट यू नो फैक्ट बन जाता है हमारे लिए अंडरस्टैंड करना, कि ऐसे ही नहीं यू नो आउट ऑफ ब्लू हमारे सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन को राइट इनन्सिएट किया और सुप्रीम और पार्लियामेंट के ऊपर एक यू नो या लेजिस्लेटिव बॉडीज के ऊपर एक एम्बार्गो लगा दिया कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वो नहीं कर सकते जो बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट करेगा. इसकी बड़ी लंबी हिस्ट्री है, वो हिस्ट्री स्टार्ट होती है 1951 से, राइट? 1951 जब कॉन्स्टिट्यूशनल फर्स्ट अमेंडमेंट बनाई गई 1951 में ड्यूरिंग नेहरूज टाइम, राइट? उस अमेंडमेंट के थ्रू अगेन राइट टू प्रॉपर्टी वॉज कटेल्ड. इनफैक्ट बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन वॉज ए रिजल्ट ऑफ द एब्रिजमेंट और रिस्ट्रिक्शन ऑफ द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द पीपल, ठीक है. एक टाइम ऐसा इमेजिन किया हमारी जुडिशरी ने कि अगर पार्लियामेंट को यहाँ रोका ना गया तो देन इट इज क्वाइट लाइकली दैट ए डेमोक्रेटिक स्टेट विच इंडिया इज इट माइट वेरी इजिली स्लिप इन टू ए टोटेलिटेरियन और टोटेलिटेरियन डिक्टेटरशिप, ठीक है, जो कि विद द पैसेज टाइम इंदिरा गांधी की यू नो बहुत सी माइंडलेस कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के थ्रू रिवील हुआ, ठीक है, राइट? माइंडलेस अमेंडमेंट्स, माइंडलेस एंड यू नो आर्बिट्रेरी अमेंडमेंट्स विच वर नॉट कॉल्ड फॉर, ठीक है. तो पहली स्टोरी, पहला इसका एवोल्यूशन हम आगे बात करेंगे. पहला एवोल्यूशन इसका स्टार्ट होता है 1951 से, जहां फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को चैलेंज किया गया, राइट, रिलेटेड टू द रिस्ट्रिक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट टू प्रॉपर्टी, राइट? और उस केस का नाम था शंकरी प्रसाद केस. तो शंकरी प्रसाद केस 1951 से ये स्टोरी, देन सज्जन सिंह केस, उसमें भी राइट टू प्रॉपर्टी का ही मैटर इन्वॉल्व था, राइट? और इट इज वेरी इंटरेस्टिंग टू नोट दैट हमारी सुप्रीम कोर्ट की जो जो व्यू था ओरिजिनल टू बिगिन विद द कॉन्स्टिट्यूशनल कमेंसमेंट, राइट, आर सुप्रीम कोर्ट यूज टू टेक ए वेरी लिटरल व्यू, ठीक है, लिटरल व्यू ऑफ पावर्स ऑफ द पार्लियामेंट, या दूसरे प्रोविजन को बड़ा लिटरली इंटरप्रेट करती थी. इसलिए राइट शंकरी प्रसाद केस में भी और सज्जन सिंह केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि पार्लियामेंट के पास अंडर आर्टिकल 368 में पूरी पावर है कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी पार्ट को अमेंड करने के लिए, इंक्लूडिंग राइट द फंडामेंटल राइट्स, यू नो फंडामेंटल राइट्स,
right, are also not an exception so far as power of the parliament to amend the constitution is concerned. Literal interpretation thi, right? Jab iski liberal interpretation ki baat aayi, broader interpretation, right? Ye trend start kiya Justice Subba Rao ji ne, theek hai, who was the Chief Justice of India when Golaknath case of 1961 was pronounced, theek hai, right? He started the trend of liberal or broader interpretation of the constitution, or that's why जब आप गोलकनाथ केस की बात करते हैं, गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये जो हमारी जो पहले ओरिजिनल जजमेंट थी उनकी, राय केशम दसमन सज्जन सिंह केस और राय और शंकरी प्रसाद केस में, उनको ओवर रूल कर दिया और ये कह दिया कि पार्लियामेंट के पास फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की बिल्कुल भी पावर नहीं है, ठीक है, कि पावर ऑफ द पार्लियामेंट कैन नॉट बी कंस्ट्रूड इन अ सेंस, कहने का मतलब पार्लियामेंट पावर कैन नॉट बी कंस्ट्रूड इन अ सेंस सो एज टू डिस्ट्रॉय द बेसिक स्ट्रक्चर, ऑल्दो माइनॉरिटी जजेस ने ये कहा था, ठीक है, टू डिस्ट्रॉय द बेसिक फाउंडेशन ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, इसलिए राइट आर्टिकल 368 के अंडर पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट्स को अमेंड नहीं कर सकती, जो कि लेटर ऑन चैलेंज हुआ. तो सबसे पहले हम, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन आप समझ के किसको बेसिक स्ट्रक्चर कहते हैं, राइट. हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा अच्छा यू नो रिमार्क दिया बेसिक स्ट्रक्चर को 1973 का, जब केस जस्टिस हैगडे एंड मुखर्जी वॉर यू नो सम ऑफ द जजेस ऑन दैट बेंच, राइट, उन्होंने बहुत ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया, राइट, व्हाट डिड आवर सुप्रीम कोर्ट से, ठीक है. तो आप समझ लाए जिन हमारे जजेस ने कहा कि आर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, आर कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट ए पोलिटिकल डॉक्यूमेंट, राइट, बट इट इज ए फिलोसफिकल डॉक्यूमेंट, जो मैंने आपको ओरिजिनली बताया था, राइट, इसकी एक अंडरलाइंग फिलोसफी है, राइट, ये फिलॉसफी बिल्कुल एक रिलीजन की तरह, राइट, दो जैसे रिलीजन के दो पार्ट्स होते हैं, एक बेसिक होता है, एक सर्कमस्टेंसेस होता है, राइट, बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ ए रिलीजन डू नॉट चेंज, राइट, बट द सर्कमस्टेंसेस दैट इज द प्रैक्टिसेस व्हिच आर एसोसिएटेड विद द रिलीजन दे टेंड टू चेंज विद द पैसेज ऑफ टाइम. कुछ प्रैक्टिसेस हम यू नो जो आउटडेटेड हो जाती है उनको छोड़ देते हैं, जैसे हमने सती की प्रैक्टिस को छोड़ दिया, बट हिंदू रिलीजन का जो वे ऑफ जो बेसिक टेनेंट्स है, राइट, बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, वो तो कभी चेंज नहीं हो गए. सेम इज द केस विद आर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है. आर कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट ए मेयर पॉलिटिकल डॉक्यूमेंट, इट इज एसेंशियली अ सोशल डॉक्यूमेंट, इट इज बेस्ड ऑन ए सोशल फिलॉसफी, एंड एवरी सोशल फिलॉसफी लाइक एवरी रिलीजन हैज टू मेन फीचर्स, नेमली बेसिक एंड सर्कमस्टेंशियल. द फॉर्मर रिमेन्स कॉन्स्टेंट, बेसिक जो कॉन्स्टेंट रहेगा, ठीक है, दैट इज इम्यूटेबल, आप कहना वो चेंज नहीं होता, ठीक है, बट लैटर इज सब्जेक्ट टू चेंज, जस्ट लाइक द कोर ऑफ ए रिलीजन ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, दैट इज जो बेसिक है, जो बेस है रिलीजन का, ठीक है, दैट इज कोर ऑफ ए रिलीजन ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट, बट द प्रैक्टिसेस एसोसिएटेड विद मे चेंज. लाइक वाइज अ कॉन्स्टिट्यूशन लाइक आर्स कंटेन सर्टन फीचर्स विच आर सो एसेंशियल दैट दे कैन नॉट बी चेंज्ड और डिस्ट्रॉयड. ये आइडिया था सुप्रीम कोर्ट का बेसिक केशव नंदा भारती केस में, जिसके बेसिस पे बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन को इनन्सिएट किया गया, राइट. अब एवोल्यूशन ऑफ द डॉक्ट्रिन, वो आपको ब्रीफली पहले भी बताया था कि इसका एवोल्यूशन यहां से आपने कहना शंकरी प्रसाद केस से शुरू होता है. ये सिर्फ आपके लिए आइडिया, कभी आपको यू नो ज्यादा बड़ा आंसर लिखने की कभी आपको जरूरत पड़ती है तो आप यू नो इसको भी देख सकते हैं और मेंशन कर सकते हैं कि शंकरी प्रसाद केस से ही इस डॉक्ट्रिन का एवोल्यूशन होता है, जिसमें डोमिनेट क्वेश्चन था कि क्या पार्लियामेंट के पास पावर है फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की अंडर आर्टिकल 368. तो आंसर था हमारी कोर्ट का इन ए नटशेल, यस, क्योंकि 368 के अंडर पार्लियामेंट किसी भी प्रोवाइडेड प्रोसीजर एडियर टू किसी भी पार्ट को अमेंड कर सकती है, इंक्लूडिंग द फंडामेंटल राइट्स, ठीक है. पार्लियामेंट हैज द पावर टू अमेंड द फंडामेंटल राइट्स. कोर्ट का रीजनिंग सारा डिस्प्यूट था आर्टिकल 13 में, हमने लिखा है अपने फंडामेंटल राइट्स में, ठीक है, कि जो लॉ है कोई भी पार्लियामेंट ऐसा लॉ नहीं बनाएगी जो फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट होगा या इनकंसिस्टेंट होगा. अगर कोई ऐसा लॉ बनाती है पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर, दैट लॉ शैल बी वॉइड टू द एक्सटेंट ऑफ इनकंसिस्टेंसी. तो यही इंटरप्रिटेशन थी कि क्या आर्टिकल 13 में जो वर्ड लॉ है क्या वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का लॉ भी इंक्लूड करता है. तो आंसर था सुप्रीम कोर्ट का नो, ठीक है. आर्टिकल 368 के अंडर जो लॉ है पार्लियामेंट का, राइट, दैट इज डिफरेंट एंड इट हैज डिफरेंट यू नो नेचर, इट इज ऑफ ट्रांसेंडेंटल नेचर, राइट, व्हेयर आर्टिकल 13 रेफर्स टू ओनली ऑर्डिनरी लॉज. इसलिए पार्लियामेंट के पास पावर है फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की, वो आर्टिकल 13 के अंडर नहीं आएगा, राइट.
इसी चीज को रिपीट किया सुप्रीम कोर्ट ने सज्जन सिंह केस में 65 में, यहां भी सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा जो शंकरी प्रसाद केस में कहा था, आपने इतना समझ लेना ठीक है। ऑल्दो ठीक है, दो डिसेंटिंग जजेस ने जरूर कहा कि राइट जजेस इन दिस केस डिड रूल टू द कंट्री, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता। इसका मतलब यह नहीं है कि पार्लियामेंट में मेजोरिटी आ गई दोनों हाउसेस किसी भी गवर्नमेंट की तो वो फंडामेंटल राइट्स को एनहाइलेट या फंडामेंटल राइट्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे, राइट। इसलिए उन्होंने डिसेंटिंग अपना ओपिनियन दिया, बट एनीवे मेजॉरिटी जजमेंट अप्लाई हुई। फिर आता है जी गोलकनाथ केस 1967 में। इस केस में मैंने आपको सुब्बा जस्टिस सुब्बा राव, हु वाज द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, जिन्होंने पहली बार लिबरल इंटरप्रिटेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का ट्रेंड स्टार्ट किया, और इस केस में यू नो सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया कि पार्लियामेंट के पास अंडर चैलेंज, इसमें 17th अमेंडमेंट चैलेंज में थी कि राइट टू प्रॉपर्टी सम लॉस इन द 9th शेड्यूल, वही मैं आपको राइट टू प्रॉपर्टी 9th शेड्यूल में रखे हुए थे, राइट। मेजॉरिटी कोर्ट ने कहा कि फंडामेंटल राइट्स आर इम्यूटेबल एंड गिवन ए ट्रांसेंडेंटल पोजीशन एंड दस पार्लियामेंट कुड नॉट टेक दम अवे, ठीक है। लॉ अंडर आर्टिकल 13 इंक्लूड्स ए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट टू, इसका मतलब आर्टिकल 13 के अंडर जो प्रोहिबिशन लिखी है कि पार्लियामेंट या लेजिस्लेचर कोई ऐसा लॉ नहीं बनाएगा, राइट, दैट प्रोहिबिशन अप्लाइज टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लॉ एज वेल अंडर आर्टिकल 368, राइट। अब आता है जी केशव नंदा भारती केस। इस केस में इसको क्रिस्टलाइज कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने, राइट, ऑल्दो इट डिड ओवर रूल गोलकनाथ जजमेंट, बट इस केस में जो माइनॉरिटी ओपिनियन था गोलकनाथ केस का उसको मेजॉरिटी ने अप्लाई किया और बेसिक स्ट्रक्चर की, तो ये आ गया बेसिक स्ट्रक्चर। इस केस में हमने सारी चीजें मान ली, 24th अमेंडमेंट को भी वैलिड माना, राइट, 29th अमेंडमेंट को भी उन्होंने वैलिड माना जिसके अंडर 9th शेड्यूल में यू नो लॉज रख दिए थे, राइट। और बमन राव केस में तो कह दिया उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने कि 24th अप्रैल 1973 के बाद जितने भी लॉ 9th शेड्यूल में रखे जाएंगे वो बेसिक स्ट्रक्चर के बेसिस पे टेस्ट होंगे, अगर वो वायलेट करते हैं तो दे आर अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है। इसका मतलब इसका प्रोस्पेक्टिव, इस रूलिंग का प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होगा रादर देन रेट्रोस्पेक्टिव, ठीक है। प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग का कंसेप्ट भी सुप्रीम कोर्ट ने गोलकनाथ केस में दिया था, यू नो ये याद रख लेना है, भी यूएसए से डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग। तो इस केस में क्या, राइट, मेनली अंडर कंटेंशन फॉर 24th 29th अमेंडमेंट, द कोर्ट बिसाइड्स ओवर रूलिंग गोलकनाथ जजमेंट आल्सो हेल्ड द इंप्यूट 24th अमेंडमेंट एज वैलिड। द रिजल्ट वॉज दैट पार्लियामेंट हैड पावर टू अमेंड एनी पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट्स, बट विद ए राइट दैट पावर ऑफ अमेंडमेंट अंडर आर्टिकल 368 did not extend to the abrogation of the basic structure of the constitution. It implied that parliament could only amend the constitution but could not rewrite it. Power to amend was not a power to destroy the constitution. Okay? The message was loud and clear in that parliament could not take away or modify fundamental rights which fall within the ambit of basic structure. Is that clear? Right. Ab isko aage, is doctrine ko aage reaffirm kiya Supreme Court ne. ठीक है, मैंने आपको बताया सकते इंदिरा गांधी केस कहते हैं 1975 में, इसमें 39th अमेंडमेंट को सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन किया जिसके अंडर यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट 39th अमेंडमेंट में आर्टिकल 329 जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें एक क्लॉज 4 ऐड की गई थी जिसके थ्रू प्राइम मिनिस्टर, वाइस प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट एंड स्पीकर के इलेक्शन को अम्यून किया था जुडिशियल चैलेंज से, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा इट इज ए वायलेशन ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर्स विच इज ए बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। इन मिडरबा केस 1980 ए काइंड ऑफ फाइनलिटी टू द डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर वाज सॉट टू बी गिवन इन दिस केस अंडर चैलेंज हियर वाज 42nd अमेंडमेंट, ठीक है, तो आई एम सॉरी, ठीक है। और बमन राव केस में सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को प्रोस्पेक्टिवली कहा कि ये डॉक्ट्रिन प्रोस्पेक्टिकली, राइट, प्रोस्पेक्टिवली अप्लाई हो, ठीक है। अब एलिमेंट्स ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर मैंने आपको ओरिजिनली बता दिया कि बेसिक स्ट्रक्चर हैज नॉट बीन एग्जॉस्टिवली लेड डाउन इवन इन केशव नंदा भारती केस, बट कुछ फीचर्स जो केशव नंदा भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, दैट इंक्लूड सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ द कंट्री, डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, फेडरल कैरेक्टर of the constitution of polity, secular character of the constitution and separation of powers and individual freedom and dignity. This list was further elaborated or you know added, okay, by the Supreme Court in many other cases, yahan judicial review, parliamentary system, balance between DPSPs and fundamental rights and free and fair elections, article 32, 136, 142,
226 and 227 etc. were also included within the ambit of basic structure. And last but not the least, वो मैंने आपको पहले बताया था कि the significance of basic structure, ठीक है, is that it has promoted the cause of constitutionalism in the country by sending a message, right, to the parliament that your powers are not unlimited, right? Since you are a creation of the constitution, right? In our constitutional democracy, constitutional is supreme, not the creature of the constitution, that is parliament. ठीक है, in this sense, Supreme Court ने simply ये कह दिया कि after all, right, ये constitution जो है, which is supreme law of the land, it is not a political manifesto, जो कि पार्टी अपनी मर्जी से कभी भी चेंज कर सकती है. It is a national heritage, right, which has to be amended only when there is a national consensus, right. तो ये significance है इसकी, जो हमने question में भी pose किया था, right, कि इसकी significance यही है कि it promoted the cause of constitutionalism and rule of law. वो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है, कि constitution is not a party manifesto, एक line में आप देखो, which can be amended by the party at its will to suit political expediency, but in national heritage. Right? Thank you so much. Done? Okay.